14 महीने में 3 डिलीवरी दे देती है। आज तक आपने क्या क्या प्रॉब्लम को फेस, तो सबको मिला के कितनी क्या लागत आ गई थी आप? तो भाई सबसे पहले वीडियो को क्लिक करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं हूं आपका भाई मनोज शोरान और आप देख रहे हैं बोल्ट मेरी जान। तो आज हम कुछ अलग टॉपिक के ऊपर वीडियो को शूट करने वाले हैं, जो कि एक बिजनेस पर्पस के तरह से भी हो सकती है और एक हमारा जैसे कि एनिमल के ऊपर चैनल है तो उस लिए भी है। तो बाकी हम अब दिखाते हैं आपको, एक फार्म का शूट करने आए हैं, जैसे कि आप आगे देखोगे ये वीडियो को। नितेश भाई आइए। आज हम आए हैं एक पिग फार्म के ऊपर, जो कि अपने विशाल भाई का है, जिनका डाबरमैन डॉग के ऊपर मैंने रिव्यू लिया था ओनरशिप का। तो उन्होंने अपना जो उनका मेन काम है उसके ही गार्ड के पर्पस से ही लिया हुआ है डाबरमैन को, और रोटवीलर भी है उनके पास। ये पिग फार्म बनाया हुआ है भाई ने, एक अपने ट्रायल बेसिस के ऊपर है इनका अभी। तो बाकी इनका एक्सपीरियंस भी हो चुका है, साल से ऊपर का एक्सपीरियंस हो गया है, और बाकी हम भाई से जानेंगे जैसे मिलते हैं। तो अब चलते हैं हम अपने भाई के फार्म पे। तो ये होगी हमारी एंट्री, ये इस टाइप से भाई ने अपना बनाया हुआ है। और विशाल भाई कैसे हो? बढ़िया बढ़िया, आप सुनाइए। बस राम राम भाइयों सभी दर्शकों को। मेरा नाम विशाल है, मनोज भाई आए हैं मिलने फार्म पे अपने। तो जैसे कि आपने भाई, मैंने अभी बताया ही था, डाबरमैन वाली वीडियो हमने शूट की थी जो ओनरशिप रिव्यू के ऊपर, वो विशाल भाई का ही था, और एक रोटवीलर और है भाई के पास। तो ये फार्म की गार्डिंग के पर्पज से ही रखे हुए हैं भाई ने वो। तो और बाकी बात हम विशाल भाई से करेंगे। तो विशाल भाई थोड़ा बताइए आप अपने फार्म के बारे में, कैसे आपने ये कितनी जगह में स्टार्ट किया है? ये फार्म भाई अपना 100 गज में है, 20 बाई 45 का एरिया है। हाँ जी। और अपना लास्ट 1 ईयर से कर रहे हैं, अक्टूबर में पिछले स्टार्ट किया था। बाकी आपको नॉलेज दिखाते हैं, एक बार फार्म दिखा देते हैं, फार्म विजिट कर लो। बिल्कुल बिल्कुल, आइए देखते हैं भाई के फार्म को अंदर से। तो ये विशाल भाई ने बहुत अच्छा बनाया हुआ है आपने, यहाँ पे रहने के लिए थोड़ा बैठ जाए और रेस्ट वगैरह हो जाए, ताकि अच्छा भी थोड़ा कंफर्ट भी लेना ज़रूरी है। और ये भाई का फार्म है, आप देख ही सकते हैं आगे। तो ये 9 खाने हैं, जो इस साइड वाले हैं ये 8 बाई 6 के हैं। हाँ, 5 खाने, और जो इस साइड वाले हैं ये बड़े बच्चों के लिए हैं, या फिर मतलब अपने छोटे बच्चे इकट्ठे रह जाएं तो वो हैं। ये 8 बाई 8 के हैं। अच्छा, अपने टोटल 9 खाने हैं, उनमें से अलग अलग करे हुए हैं, सब पार्टीशन किया हुआ है अलग से। ये है जैसे इसके नीचे ग्रिल करवा रखी है, ये फीमेल के लिए, जैसे ये डिलीवरी हुई थी, बच्चा बाहर ना निकल जाए। हाँ, उसके लिए अलग ये 4 खाने अलग तैयार करवाए हुए हैं। अच्छा, ये डिलीवरी के पर्पस से हैं ये सारे के सारे? ये सारे 4 खाने डिलीवरी पर्पस से हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और ये जैसे ये अब प्रेग्नेंट है, हाँ जी। ये अपने 15 दिन में भी आ जाएगी। अच्छा, ठीक है। और जो ये है, इनको अभी टाइम लग जाएगा, महीने का टाइम लग जाएगा ब्याने में। हाँ, महीने का टाइम इनको लगेगा। तो इनको कितना टाइम में भी ये ब्याह जाती है? जैसे क्रॉसिंग के कितने दिन के बाद ये जो डिलीवरी का टाइम है वो कितना टाइम होता है? डिलीवरी का टाइम रहता है 140 दिन। 140? हाँ, 140 दिन में नॉर्मली हो जाता है? नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है। ठीक है भाई, ठीक है। और ये तो अब आप देख ही सकते हैं भाई ने कितनी, आपके पास कितनी फीमेल है विशाल भाई? ये मेरे पास हैं 10 फीमेल हैं। अच्छा, अभी और लानी है, अभी ड्यू टू लॉकडाउन नहीं ला पाए थे, क्योंकि आपको पता ही है लाने ले जाने में दिक्कत हो गई थी, और जो माल जाता है बाहर वो भी बंद हो चुका था। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। ये हमारा सांड है, ये अपना खुद का तैयार किया हुआ सांड है। अच्छा। हाँ, इससे ब्रीडिंग ले रहे हैं हम। तो ये कितनी एज का हो गया भाई विशाल? ये हो गया 1.25 साल का हो चुका है। ये आपने खुद से ही तैयार खुद किया से है? तैयार किया। ये मेरे पास था, 2 महीने का लाया था मैं इसको। ये मैंने फीड पे, ड्राई फीड पे अच्छे से तैयार किया हुआ है। ठीक भाई। तो और कितने आपके पास मेल है बाकी इसके अलावा? मेल तो सांड तो एक ही है, बाकी फीमेल्स हैं सारी। अच्छा। और बच्चे हैं छोटे। तो ये भी मेरी प्रेग्नेंट है। अच्छा। हाँ, ये भी हफ्ते 10 दिन में भी आने वाली हैं। इनका नवंबर का टाइम है, इनका 3 नवंबर का है, उनका 10 नवंबर का है। तो नेक्स्ट मंथ मेरी काफ़ी सारी सूरी भी आएगी, कम से कम 4 सूरी भी आएंगी। चलो, बहुत देख सकते हैं इसका लोटियाँ निकल रही हैं। हाँ, नीचे से दूध तैयार हो रहा है। दूध तैयार कर चुकी है ये फीमेल अपनी। तो विशाल भाई जैसे कि आप इनको लेके आए हैं,
जब से लेके आज तक आपने क्या क्या प्रॉब्लम को फेस किया है, जो बड़ी प्रॉब्लम हुई है? जैसे छोटी बहुत तो फार्म में चलती थोड़ी रहती बहुत तो चलती रहती हाँ, है, लूज मोशन की, फीवर वगैरह की तो चलती रहती है। हाँ जी। बस हमें स्वाइन फीवर से बचना होता है। अगर कोई बीमारी आ जाती है तो फार्म को काफ़ी नुकसान दे देती है, अच्छा बल्कि ऐसा मतलब बंद होने के कगार पे हो जाता है। बिल्कुल और बिल्कुल। ये मेरे साथ शुरू में हो गया था ऐसा। मैं लाया था पशु, हाँ जी। तो उसमें से कुछ बीमारी हो गए। अच्छा, तो बीमार होने के कारण कितना लॉस हुआ आपको? वो कितनी क्वांटिटी से आपने शुरू किया था फार्म को? मैं भाई 50 व्यूअर्स को बताइए। हाँ, मैंने स्टार्ट किया था 50 बच्चों से। अच्छा अच्छा। हाँ, 50 बच्चे लाया था मैं, 2-2.5 महीने की एवरेज के। तो सारी फीमेल थी उसमें या कुछ? उसमें रेशो था कुछ कि 30 फीमेल थी या 20 मेल थे। अच्छा अच्छा। अलग अलग रेशो था। हाँ जी। हाँ, उसमें से जो भी मेरा लॉट बच रहा है वो उसी का ही है। बाकी थोड़ा बहुत निकालते रहते हैं। हाँ हाँ। हाँ, जैसे 10 पशु निकाल दिए, ठीक। कोई बच्चे लेने वाला आ गया, न्यू फार्मर आ गया भाई, हाँ हाँ। तो वो बच्चे निकाल दिए। ठीक है। तो भाई जैसे कि आप प्रॉब्लम बता रहे थे, हाँ, तो वो प्रॉब्लम बताइए। प्रॉब्लम तो स्वाइन फीवर की रहती है, उसकी वैक्सीनेशन हो जाती है हर 6 महीने अच्छा, में। वो टाइम पे हाँ, होनी चाहिए। वो टाइम पे होनी चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट और मेन बात, फार्म अगर स्टार्ट कर रहे हो तो आपने क्या क्या बातों का ध्यान रखना है वो बताइए थोड़ा। अपना एक तो नॉलेज अच्छे से होनी चाहिए, प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। रॉयल ग्रीन वाले अपनी ट्रेनिंग देते हैं, और भी मतलब काचवा में ट्रेनिंग मिलती है, उचाणी में ट्रेनिंग मिलती है। हाँ हाँ। मैंने काचवा से और उचाणी से ट्रेनिंग ली हुई है। अच्छा अच्छा भाई। हाँ, तो वो बाकी अपनी वैक्सीनेशन के ऊपर है सारा। जैसे बच्चा एक डिलीवरी हुई तो बच्चे को अपना वैक्सीन आयरन का देना, डीवार्मिंग का देना टाइम सर अपना। बस आप अच्छी नीयत से करोगे तो सारा सही चलेगा। बिल्कुल बिल्कुल, मन और तन से आपको इसके ऊपर जुड़ना पड़ेगा। ये नहीं कि आप लेबर रख ली तो उसके ऊपर नहीं डिपेंड हो सकते। लेबर से तो नहीं काम चलेगा, क्योंकि यार जो आप देख पाओगे वो लेबर नहीं देखे, वो तो अपना काम करेगा। हाँ, वो काम से चला मतलब जाएगा। है हाँ, उनको। बस बिल्कुल सैलरी से मतलब रखेगा। अब मान लो कोई पशु बीमार है, वो तो देख के खाना गिर के चला जाएगा। चला जाएगा। तो इनकी फीडिंग का कैसे क्या करते हो विशाल भाई? फीडिंग ड्राई फीड चल रहा है अपना। अच्छा। पहले तो मैं रॉयल ग्रीन का ले रहा था। अच्छा अच्छा। बट उसमें थोड़ा सा मेरे को प्रॉब्लम्स आ गई थी, क्योंकि छोटे बच्चे थे। और ये जहाँ से मैं लाया था ये होममेड पे चल रहे थे। होममेड घर की फीड हाँ, पे चल घर रहे के थे। फीड पे चल रहे थे। और रॉयल ग्रीन से थोड़ा लूज मोशन का प्रॉब्लम आ गई थी, इसलिए मैंने फिर चेंज करके मैं अपनी तैयार कर रहा हूँ। अपने इन द सेंस कि मैं अपने सामने तैयार करवाता हूँ। अच्छा, इसमें जो मक्की, गेहूँ, चने का छिलका, हाँ हाँ, ज्वार, ये सब मिक्सचर करवा के, सोयाबीन हाँ होगी सोयाबीन होगी, ये सब मिक्सचर करवा के अपना तैयार करता हूँ खुद ही अपने रेशो के हिसाब से। हाँ हाँ। फीमेल के लिए अलग होता है, ब्याने वाले के लिए अलग, ग्रोइंग बच्चों के लिए अलग, स्टार्टर अलग। तो कैल्शियम वगैरह भी उसमें मिक्स करते हो या अलग से देते हो? नहीं, कैल्शियम तो अलग से दे देते हैं। विटामिन हो गया, कैल्शियम हो गया, ठीक ठीक, ये अलग से देते हैं सब। तो विशाल भाई जैसे फीड आप कितनी बार डालते हो इनको? ये 2 टाइम, फार्मर को तो 2 टाइम ही डालते हैं, सुबह शाम। अच्छा अच्छा। तो विशाल भाई मैं देख रहा हूँ कि सारे के सारे ये एक ही ब्रीड है। ये ब्रीड हाँ, कौन सी ये है? ब्रीड है लार्ज वाइट यॉर्कशायर। अच्छा, जो फार्म में ये एक ही ब्रीड चलती है या जो अदर ऑस्ट्रेलियन होगी? और ऑस्ट्रेलियन भी होती है, बट जो मोस्टली फार्म में आपको लार्ज वाइट ही मिलेगी। अच्छा अच्छा। क्योंकि इसकी अच्छी ग्रोथ हो जाती है, और लेंथ भी आप देख लो, सांड की लेंथ देखो कैसी है। बहुत बहुत बड़ी लेंथ है। ये सिर्फ आपकी मेहनत का ही एक नतीजा है, क्योंकि विशाल भाई आप इसकी केयर करते हो। हाँ, वही है। अब ये खाना खा के हाँ, अब अपना रेस्ट कर रहे हैं, शाम को फिर अपना 5 बजे खाना देंगे, अपना नहाना धोना सब। और आपको थोड़ा आप देख सकते हो फार्म में एक प्रॉपर तरह से साफ सफाई होनी जरूरी है। इसमें आप क्या फिनाइल वगैरह और क्या क्या? फिनाइल है और लाल दवाई है, उसका छिड़काव, पोटेशियम परमैंगनेट होगी, पोटेशियम परमैंगनेट हो गया, वो करते रहते हैं, और वही है, करते रहते हैं। तो अब विशाल भाई जैसे हम देख रहे हैं कि ये आपने शेड वगैरह सारा तैयार किया हुआ है, तो इसकी आपका ये प्लाट तो अपना खुद का ही था? नहीं, प्लाट भी मैंने लिया था, परचेज किया था। अच्छा अच्छा। हाँ, चलो परचेज किया है। जैसे प्लाट तो हर कोई ले सकता है। बंदा अपना भाई जो फार्म कर रहा है स्टार्ट, तो वो फार्म के लिए प्लाट लेगा ही। प्लाट तो ऊपर जो ये शेड वगैरह लगे हैं, ये आपने ये खाने बनाए हुए हैं इनके, इनको सबको मिला के कितनी क्या लागत आ गई थी आपकी? मेरी टोटल कॉस्ट बताऊंगा तो मैं आपको मेरे 4.5 के आसपास आ गई थी। प्लाट से अलावा। अच्छा अच्छा भाई। हाँ, प्लाट से अलावा साढ़े, और भी है मेरा ट्रायल बेसिस पे है, क्योंकि मैं कम से कम 2 साल से इसको एक्सपीरियंस ले रहे हो आप? ले रहा था, काफ़ी विजिट किया, काफ़ी फार्मर पे। अच्छा, रॉयल ग्रीन वाले पे भी विजिट किया था।
तो एक बात यार मैंने नोटिस किया, जैसे कि आप किसी फार्म के पास जाते हो और वो जो अपने फार्म के बारे में बताते हैं, तो आपके पास खुद एनिमल अब इस टाइम है, तो वो बताते थे जो उस टाइम पे अपनी बात एक्सपीरियंस बताते थे, जो आज से 10 साल पहले 15 साल पहले से इस काम में चल रहे हैं। तो आपका भी सेम कुछ उन जैसी आपको फील आ रहा है, या कुछ वो कुछ अलग बता रहे थे और हो कुछ अलग रहा है, तो इस बारे में बताइए। नहीं, अपना प्रॉपर उस पे है कि आप प्रॉपर अपना टाइम देंगे, हाँ उसके ऊपर है जैसा वो बताते हैं। जैसे एक्सपीरियंस बंदा है, हाँ कोई किसी को 10 साल का है, उनको 10 साल का एक्सपीरियंस है। अभी मैंने स्टार्ट ही किया है मनोज भाई, आपसे क्या छुपाना, 1 साल ही हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल, और सच्चाई होनी चाहिए भाई, सच बताएंगे तो सच्चाई है, वही बात है कि किसी को हेल्प ही मिल सके हमारी वीडियो से और आपको बाकी अच्छा भी कोई लगे। अब मैं वीडियो अपनी देख के लोकेशन शेयर कर दूंगा, आपका कोई व्यूअर रहेगा जो करने का इच्छुक है, विजिट करने आ सकते विजिट हैं। कर सके, कोई दिक्कत नहीं है। अपना आए देखें, जो भी मेरे को एक्सपीरियंस है वो बताऊंगा जरूर। और जो मुझसे गलती हुई है, काफ़ी गलती होगी क्योंकि मैं भी न्यू फार्मर था, इतनी नॉलेज किसी ने दी नहीं। बिल्कुल और पिछला बैकग्राउंड कुछ ऐसा था नहीं इनका पशुओं का, जानकारी नहीं थी ज़्यादा। जानकारी थी नहीं। तो जो गलती मुझसे हुई है, मैं नहीं सोचूंगा कि आगे किसी पे ना हो, न्यू फार्मर पे। क्योंकि जो नया फार्म शुरू करता है ना, अगर उसको शुरू में ही लॉस हो जाएगा तो आगे ऊपर बढ़ नहीं पाएगा। बिल्कुल बिल्कुल, उससे पहले है कि उसे प्रिकॉशन मिल जाए या फिर कोई अच्छी नॉलेज मिल जाए तो वो अच्छा ही रहता। कि आपका मन करे जब आइए, आपका फार्म है, और हम विशाल भाई का नंबर नीचे दे देंगे, आप वहाँ से भी विशाल भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं। और बाकी विशाल भाई खुद ही बता देंगे कि लोकेशन क्या है। वैसे ये करनाल से कुछ ही दूरी पे है, कितना क्या किलोमीटर करनाल से अपना 5 किलोमीटर पड़ता है। 5 किलोमीटर चंडीगढ़ की साइड आओगे आप तो भाई का ये फार्म आ जाता है। थोड़ा जीटी रोड से ही हटके है, ये 2 किलोमीटर सारा पड़ता है, ज़्यादा कुछ नहीं है। और एक और बात बताना चाहूँगा मैं आपको कि जो ये बिजनेस है ना, देखो यार, मैं भी प्राइवेट जॉब कर रहा था, मैंने 4 साल 5 साल अपनी जॉब करी है प्राइवेट। उसमें कुछ ऐसा मतलब नहीं हो पाता जो हमारी मन से होती है। कोई सब सोचते हैं कि अपना काम हो तो उसमें क्या कोई किसी बात की कोई ऊपर से दबाव नहीं, अपने मन से हम कर सकते हैं भाई, क्योंकि अपना काम है, हम करेंगे तो फायदा होगा। मैं होटल में जॉब कर रहा था, जब मेरे को इसका कॉल आया, मैंने ट्रेनिंग के लिए अपना फॉर्म भरे हुए थे। अच्छा। तो मैंने वो एज ए कैप्टन जॉब कर रहा था, वो छोड़ के फिर मैंने यहाँ पे ज्वाइनिंग करी, अपना ट्रेनिंग ली, पशु वगैरह देख के अपना फार्म तैयार किया। तो ठीक है, अपना काम करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपना काम करो, अच्छाई से मन से काम करो। मैं बार बार यही बता रहा हूँ। तो विशाल भाई, आपने जो प्रॉब्लम फेस की है, तो इसमें आपने ये लाए कहाँ से थे आप बच्चे? मैं यहीं से लाया था, सुंदर पर है अपना, नीलोखेड़ी के पास गांव। ईश्वर जी हैं, वो काफ़ी एक्सपीरियंस बंदे हैं, 30 साल का उनको एक्सपीरियंस है। और कुछ तो मेरे को अपने रुझान था कि मेरे को अपना ही काम करना है, कोई प्राइवेट जॉब या गवर्नमेंट की तरफ नहीं जाना है किसी सेक्टर में। तो मैं उनसे मिला, आप भी मिलो उनसे, जो भी भाई नया किसान अपना फार्म बनाना चाहता है, उनसे मिला, उनसे पशु लाया था मैं। उन्होंने मेरे को अच्छा गाइड किया। हाँ। और वॉशिंग का इनका, वैसे तो गर्मियों में तो दोनों टाइम नहलाते हैं, पर सर्दियों में एक दिन छोड़ के नहलाते हैं, क्योंकि ठंडा मौसम है। और जल्दी सर्दी मान जाते हैं, बच्चे जल्दी बीमार हो जाते हैं। ये इनकी पानी की है, ये भाई ये मैं नोजल टाइप देख रहा हूँ। हाँ, ये नोजल है, तो ये खुद से ही पी लेते हैं, ये ऑटोमेटिक खुद ही पानी पी लेते हैं। तो इनको आपने कोई ट्रेनिंग वगैरह दी है या शुरू से ही हो जाता है? ये शुरू से ऑटोमेटिक, बहुत समझदार होते हैं। अपना जितना पानी की जरूरत होती है, मैं आपको चला के दिखा देता हूँ एक बार। हाँ जी जरूर भाई, चला के दिखाइए। और फीड के लिए आपने वो तैयार की हुई है खोरे। तो ये देखो, भाई ने हमारे लिए फार्म में दोबारा से घुस गए हैं। अभी भाई ने इनको फीड दिया था। हाँ, ये दब जाता है, ये दब जाता है और फिर ये पानी आ जाएगा ऑटोमेटिक। इसमें पानी की वेस्टेज कम होती है। ठीक बिल्कुल, जितना चाहिए उतना पिएगा, बाकी बंद हो जाएगा। सूखा रहता है। हाँ, खाना सूखा है, इससे पानी अच्छा आ जाता है। जैसे और ये ऑटोमेटिक सीखे सिखाए होते हैं, जैसे बच्चे देख लेते हैं। वो लगा के अपने आप पानी पी लेते हैं। ठीक। तो विशाल भाई, मैं जैसे देख रहा हूँ कि ये आपका जो भी सारा वेस्टेज है, ये इस नाली में जा रहा है। ये यहाँ पे नाली दिखाई दे रही है एक। तो ये क्या कुछ है? जो भी अपना वेस्टेज है, ये मैंने अपना किसी और को डिस्टर्ब ना करके अपना ही खड्डा बना रखा है। 8x6 का 20 फुट गहरा है ये। अच्छा, तो जितना उसका वहाँ पे, हाँ, वो मेन होल हो गया उसका। हाँ जी। तो जो भी अपना सीवरेज का इतना कर रखा है, इसमें ही जाता है सारा।
चलो ये भी भाई ने बहुत बढ़िया किया है, क्योंकि किसी और को परेशानी ना हो, जैसे परेशानी ना आसपास हो, में। उससे स्मेल भी नहीं होती। अपना कई बार छोड़ दूंगा तो स्मेल हो जाएगी। बिल्कुल तो इसमें कोई स्मेल की बात नहीं है। आप खड़े हो देखो, हाँ हाँ, कोई ऐसी स्मेल नहीं है। आराम कर रहे हैं बच्चे भी, सब बच्चे सो रहे हैं, जैसे पीछे आप देख ही सकते हो, आराम से सो रहे हैं। ये इनकी क्या एज होगी भाई, ये जैसे ये इनकी कितनी ग्रोथ है? 2.5 महीने प्लस हैं सारे। ये 2.5 महीने। और ये फीमेल है जो, ये प्रेग्नेंट फीमेल हैं अपनी सारी। तो ये कितनी एज की होंगी विशाल भाई? ये सालक की हैं सारी। सालक की एज? 10 महीने 11 महीने की हैं। ये प्रेग्नेंट है। अच्छा अच्छा, ये अब नवंबर में भी आएंगे ये दोनों। ठीक है। इनकी फर्स्ट डिलीवरी होने वाली हाँ, है? इनकी फर्स्ट डिलीवरी है। वैसे इनके दूध आ चुका है थन में, आप देख ही सकते हाँ, हो। जैसे कि लोटी बन चुकी है इनकी। हाँ, लोटी बन चुकी है देसी भाषा में, और इंग्लिश में ऑर्डर कहते हैं, वो भी बन चुका है, तैयार है इनका ऑर्डर। तो चलिए, अब यहाँ पे थोड़े से ना एनिमल परेशान हो रहे हैं हमारे कारण, क्योंकि ये अभी सो रहे थे। हमने जैसे हम आए, आपने भी देखा होगा, तो ये सारे उठ चुके हैं। तो इसलिए हम थोड़ा बाहर चलते हैं, क्यों इनको परेशान करें। तो अब विशाल भाई से जैसे हम बात करने वाले हैं। विशाल भाई, जो पशु है भाई, जैसे आपका खाने का कितना खर्चा आ जाता है एक पशु के ऊपर, जो आप खुद से फीड तैयार कर रहे हैं, एक दिन का बताइए। और फिर एक जैसे ये पूरे के पूरे जो इनकी एज है, जहाँ तक तैयार करने हैं, उस एज तक का कितना खर्चा हो जाता है? जैसे स्टार्टिंग से बताएं तो 2 महीने 2.5 महीने तो बच्चा दूध ही पीता है। उसके बाद स्टार्ट करें तो 6 महीने से लेके 8 महीने में एक पशु तैयार हो जाता है। ठीक है भाई। उसमें एक दिन का खर्चा उसका 50 रुपए के से लेके 80 रुपए 100 रुपए तक का आ जाता है। ठीक है। ऑल ओवर मिला के उसमें फीडिंग भी आ गई, आपका वैक्सीनेशन भी होगी, अपना जो भी खर्चे होते हैं सारे मिसलेनियस भी मिला के, तो 100 रुपए तक का खर्चा अप्रोक्स आ जाता है। ठीक है भाई। और एक पशु को तैयार होने में वही है कि 7 से 8 महीने लग जाते हैं 100 क्विंटल 1 क्विंटल तक होने में। ठीक, 1 क्विंटल तक होने में 7 से 8 महीने लग जाते हैं एनिमल को। अगर आप मीट के लिए तैयार कर रहे हैं तो। और जो अपनी फीमेल होती हैं वो अपनी ब्रीडिंग के लिए तैयार हो जाती हैं। ठीक है। और ब्रीडिंग ऐसे है कि आप 70 प्लस ही लें, कि 70 प्लस वेट हो जाए, 70 प्लस वेट हो जाए, क्योंकि उसकी अच्छी ग्रोथ हो जाती है। अब जो वेट होगा नहीं, 40-50 किलो पे लेंगे तो उसमें बच्चे भी की क्वांटिटी कम हो जाएगी, क्वांटिटी भी और ग्रोथ भी नहीं होती है। ठीक ठीक। आपने मेरे बच्चे देखे हैं? हेल्दी बच्चे हैं, बिल्कुल। हाँ, एक्टिव बच्चे हैं यार। अभी सारे के सारे उठ ही रहे थे, कुछ सो भी रहे थे, कुछ उठ भी गए थे हमारी आवाज से। वही हो जाता है कि आप जैसा, मतलब वही है, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है। ठीक है। हाँ, तो विशाल भाई, जैसे अब मैं पूछने वाला हूँ आपसे कि इनकी जो एज है, जैसे आपने बताया कि 7 से 8 महीने के बाद जब इनकी 70 प्लस वेट हो जाए तो इनको आप क्रॉस करवा सकते हैं सांड से। क्रॉस करवा सकते तो हैं। उसमें जो क्रॉसिंग है उसमें कोई अलग तरीका है? आपके कितने एक टाइम में कितनी डिलीवरी देती है जो फीमेल है? फीमेल है ना, 1 साल में, 1 साल तो नहीं कह सकेंगे। ठीक। और एक बार में कितने बच्चे दे सकती है? एक बार में मैक्सिमम 16 भी दे सकती है। हाँ। और मेरा मैक्सिमम बताऊंगा मैं, और किसी का नहीं सुनी हुई बातें नहीं कहूंगा। मेरा मैक्सिमम 12 है अभी तक। अच्छा, आपकी 12 की एवरेज चल रही है आज तक? जितनी मैक्सिमम 12 है, एवरेज मेरी 8 और 9 की है। ठीक ठीक भाई, ठीक। तो ये भाई बिल्कुल अपनी सच्चाई बता रहे हैं। देखो, कोई झूठ वाली बात नहीं है। आप आओ, सामने विजिट करो, जानना है जितना, आप भाई को जितना एक्सपीरियंस हो चुका है आपसे शेयर करेंगे। जैसे अब मेरे सामने भी कैमरे के सामने शेयर कर रहे हैं, इसी तरह से आपके सामने भी शेयर करेंगे। तो विशाल भाई, जैसे कि अब जो आपने ये अपना एक फार्म तैयार किया हुआ है, तो ये इतने छोटे स्केल से ही अगर किसी भाई को करना हो, या कोई 1-2 एनिमल से करना चाहता हो, तो उसमें कितना कुछ लागत आने वाली है उसको? अगर वो 2 एनिमल या 4 एनिमल से कर रहा हो तो 2 एनिमल से भी शुरू कर सकते हैं। जैसे छोटे फार्मर हैं, हम हमारे जैसे छोटे फार्मर हैं, हम भी इतने बड़े नहीं है, छोटा ही। मेरा वैसे ट्रायल बेसिस पे, मैंने आपको पहले भी बताया। अब मेरे को मतलब नॉलेज हो गई है, थोड़ा एक्सपीरियंस हो गया, तो मैं इसको डबल करने की सोच रहा हूँ। इन फ्यूचर में कर दूंगा। और अपने जो छोटे फार्मर हैं वो स्टार्ट कर सकते हैं 2 पशु से भी, 4 पशु से भी। अपना फीमेल ले आए, प्रेग्नेंट फीमेल ले आए, महीने की, 1.5 महीने की। हाँ, ज्यादा में तो ज्यादा बड़ी फीमेल लाएंगे, यानी कि जिसकी महीने में डिलीवरी होने वाली है या 10 दिन में, तो उसका कुछ एक्सीडेंटल या ट्रैवलिंग के टाइम पे गिर के चोट वगैरह। 14 महीने में 3 डिलीवरी दे देती है। अगर ज्यादा की लाएंगे, 2 महीने प्लस की लाएंगे, 2-2.5 महीने की लाएंगे, तो मतलब व्हीकल्स में हो सकता है बिल्कुल बिल्कुल। आप महीने 1.5 की लाएंगे तो उसमें कोई नुकसान इतना नहीं होता, मतलब नाम मात्र का रिस्क रहता है। बिल्कुल। तो विशाल भाई, जैसे कि अब हमारी बहुत सी बातें हो गई हैं और वीडियो भी बहुत लंबी हो गई है। मैं अपने व्यूवर्स को एक ही बात बोलना चाह रहा हूँ
कि भाई अपनी वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है, मैं मानता हूँ इस बात को, पर जो आप मेरी वीडियो शुरू से देख रहे हैं तो उसमें हर एक बात आपको काम की मिलेगी, बेफिजूल की कोई बात नहीं होगी, सच बोलते हैं, साफ बोलते हैं। तो अब विशाल भाई जैसे कि अपना भाई एक जॉब है, सरकारी जॉब तो मिलना ही बहुत मुश्किल हो गई है, क्योंकि उसमें कंपटीशन ज़्यादा हो गया, और प्राइवेट सेक्टर में काम करने से अच्छा आपका क्या एक एक्सपीरियंस भी रहा है, आपने खुद भी प्राइवेट सेक्टर में काम किया है। किया 5 साल मैंने भी अपना जॉब करी है प्राइवेट। हाँ। वही है कि आप दाल रोटी चला सकते हो, आप अपनी इच्छा या फिर अपने बच्चों के लिए कुछ ऐसा नहीं कर पाते। तो ऑल ओवर मैं बताऊंगा तो मैं तो यार सेटिस्फाइड हूँ अपना काम करके, कोई ऑनर नहीं है, मैं खुद ऑनर हूँ। हाँ। अपना जो भी करूँगा मैं, मुझे हाँ, प्रॉफिट लॉस सब कुछ आपका है, सभी मेरा ही रहेगा। हाँ, मेहनत करोगे तो प्रॉफिट होना ही है, और अगर आप बैठ गए चेयर पे और 2 लेबर रख ली और उनसे काम करा रहे हो तो नहीं होगा, तो काम नहीं होगा, बिल्कुल नहीं, मजा ही नहीं आएगा आपको। काम करने में कुछ दिखेगा ही नहीं कि हाँ भाई काम हो रहा है नहीं हो रहा है। अब खुद करेंगे, लेकिन कर सकते हैं। जैसे मेरा है भी छोटा है, ट्रायल बेसिस पे छोटा है, हाँ जी, ठीक है। और अगर किसी के पास 100 एनिमल है, 200 एनिमल है, तो वो लेबर रख सकता है, लेबर पर वो विश्वासी लेबर होनी चाहिए, अपना ट्रस्टवर्थी बंदे होने चाहिए, वो जो जिन पे विश्वास हो, बिल्कुल जब भी काम की। और जैसे मैं सोच रहा हूँ इन फ्यूचर में विद इन 3 मंथ 4 मंथ अपना एक्सटेंड करूँगा। आप जब आना देखने, इन फ्यूचर करने की सोच रहा है तो एक बार ज़रूर मिले, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। अपना लोकेशन और नंबर मैं आपको शेयर कर दूंगा। बाकी सपोर्ट करते रहे मनोज भाई को, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट। थैंक यू भाई, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं हूं आपका भाई मनोज शोरान और आप देख रहे थे बोल्ट मेरी जान। थैंक यू, बाय बाय।